बरसात की पहली बूंदें जब जमीन से टकराईं तो मिट्टी की खुशबू हवा में फैल गई, जैसे पूरी प्रकृति ने एक नया गीत छेड़ दिया हो। उस दिन राहुल अपनी खिड़की के पास खड़ा होकर बरसात देख रहा था। कॉफी का कप हाथ में था मगर आंखें कहीं और अटकी हुई थीं। उसके लिए बारिश हमेशा यादों का पुल थी, एक ऐसा पुल जो उसे हर बार कॉलेज के दिनों और स्वाति तक पहुंचा देता था। राहुल को याद आया जब उसने पहली बार स्वाति को देखा था। वो भी ऐसा ही बरसाती दिन था। कॉलेज का पहला हफ्ता था। क्लासें शुरू ही हुई थी और बरसात अचानक से जोरों की आ गई थी। कैंपस की सीढ़ियों पर कई स्टूडेंट्स बारिश से बच रहे थे। राहुल भी उन्हीं में से एक था। उसने छाता नहीं लाया था, तो बस गाड़ी का इंतजार करते हुए कोने में खड़ा था। तभी उसने देखा, एक लड़की हल्की नीली सलवार कमीज पहने हुए दौड़ती हुई आई। उसके बाल भीग चुके थे और वो हड़बड़ाकर सीढ़ियों के नीचे आकर खड़ी हो गई। उसकी हंसी, उसका अंदाज जैसे पूरे माहौल को रोशन कर रहा था। राहुल ने मन ही मन कहा, कितनी मासूम है ये। वो थी स्वाति। बरसात धीरे धीरे थम गई। राहुल ने हिम्मत करके उससे कहा, आप छाता लाई थी? स्वाति ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, लाती तो भी क्या फायदा, हवा इतनी तेज है कि छाता पलट ही जाता। दोनों हंस पड़े। वही पल था जब उनके बीच की दूरी पिघलने लगी। कुछ दिनों बाद राहुल और स्वाति की बातचीत बढ़ने लगी। लाइब्रेरी में, कैफेटेरिया में, कैंपस के गार्डन में, हर जगह वो साथ साथ नजर आने लगे। धीरे धीरे उनकी दोस्ती कॉलेज में मशहूर हो गई। स्वाति बहुत ही जिंदादिल लड़की थी। उसे बारिश से बेइंतहा मोहब्बत थी। हर बार जब भी बारिश होती, वो क्लास से बाहर भाग जाती और भीगते हुए आसमान को देखती। राहुल हमेशा पीछे पीछे जाता और कहता, तुम्हें सर्दी लग जाएगी। स्वाति मुस्कुराकर कहती, जिंदगी का मजा लेना है तो बारिश में भीगना सीखो। राहुल उसके इस अंदाज पर फिदा हो गया था। उसे लगता था कि स्वाति जैसे हर बूंद में जादू भर देती है। दोस्ती गहरी होती जा रही थी। राहुल को महसूस हुआ कि अब उसकी भावनाएं सिर्फ दोस्ती तक सीमित नहीं रहीं। वो स्वाति से प्यार करने लगा था, लेकिन उसने कभी कहा नहीं। क्यों? क्योंकि उसे डर था कि कहीं दोस्ती टूट न जाए। कई बार उसने सोचा कि इजहार कर दे, मगर जब भी स्वाति उसकी आंखों में देखती, उसके सारे शब्द गुम हो जाते। एक दिन कॉलेज में कल्चरल फेस्ट था। स्टेज पर म्यूजिक बज रहा था, सब डांस कर रहे थे। बारिश भी हल्की हल्की हो रही थी। स्वाति ने राहुल का हाथ पकड़ा और खींचते हुए बोली, चलो डांस करते हैं। राहुल हबका गया, मुझे डांस नहीं आता। स्वाति ने हंसते हुए कहा, दिल से करो, पैरों से नहीं। और फिर दोनों भीगती बारिश में, भीड़ के बीच डांस करने लगे। राहुल ने उस पल सोचा, काश ये पल हमेशा यूं ही ठहर जाए। उस रात राहुल नींद नहीं ले पाया। उसने डायरी में लिखा, स्वाति, तुम मेरे लिए वो बारिश हो जो मेरी जिंदगी की हर धूल मिटा देती है। काश मैं तुम्हें ये बता पाऊं। लेकिन अगले दिन जब उसने हिम्मत जुटाई, तब हालात कुछ और थे। स्वाति अपने दोस्तों के साथ हंसते हुए कैंपस में आई। उसने राहुल को देखा और पास आकर बोली, जानते हो राहुल, मुझे यहाँ सब बहुत अच्छे लगते हैं, पर तुम सबसे अलग हो। तुमसे बात करके हमेशा सुकून मिलता है। राहुल का दिल धड़कने लगा। उसे लगा यही वक्त है कहने का। मगर तभी दोस्तों ने आकर स्वाति को घेर लिया और वो मौका खो गया। राहुल और स्वाति की दोस्ती अब और गहरी हो चुकी थी। प्रोजेक्ट्स साथ करना, लाइब्रेरी में देर तक पढ़ाई करना, कैंटीन में कॉफ़ी शेयर करना, सब उनकी आदत बन गया। स्वाति को राहुल की आंखों में झलकता प्यार महसूस तो होता था, मगर वो भी कुछ कहती नहीं थी। शायद वो भी चाहती थी कि राहुल पहले कहे। एक दिन तेज बरसात हो रही थी। कैंपस लगभग खाली हो चुका था। राहुल और स्वाति पेड़ के नीचे खड़े थे। स्वाति ने आसमान की तरफ हाथ फैलाते हुए कहा, देखो राहुल, बारिश में आसमान जैसे धरती को गले लगाता है। राहुल ने उसकी ओर देखा और मन ही मन बोला, काश मैं भी तुम्हें गले लगा पाऊं। मगर उसके होठों पर चुप्पी थी। इस तरह कॉलेज की पढ़ाई आगे बढ़ती रही, मौसम बदलते रहे, लेकिन राहुल का दिल वही ठहरा रहा, स्वाति के इर्द गिर्द। वो हर दिन सोचता, क्या मुझे अपने दिल की बात कह देनी चाहिए या इसे ऐसे ही रहने दूं। बारिश की हर बूंद उसे और बेचैन कर रही थी।
जिंदगी की राहें अलग। कॉलेज खत्म हुआ, सब अपने अपने रास्तों पर चल पड़े। राहुल को शहर में नौकरी मिल गई, नई जिम्मेदारियां, नए लोग, नए सपने। लेकिन दिल में एक कोना था जो हमेशा खाली रहता। हर बारिश उसे स्वाति की याद दिलाती, उसकी हंसी, उसकी बातें, वो मासूमियत, सब कुछ राहुल के साथ था, मगर सिर्फ यादों में। राहुल ने कई बार सोचा कि स्वाति को कॉल कर ले, मैसेज कर दे, मगर हिम्मत नहीं हुई। उसे लगता था शायद अब उसकी दुनिया बदल चुकी होगी। एक बरसाती शाम राहुल ऑफिस से लौट रहा था। आसमान काले बादलों से घिरा था और मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। वो पास के एक कैफे में शरण लेने चला गया। वहां बैठकर उसने कॉफी मंगाई और खिड़की से गिरती बूंदों को देखने लगा। तभी दरवाजे की घंटी बजी। राहुल ने यूं ही नजर घुमाई और उसका दिल धक से रह गया। वो स्वाति थी, भीगे बाल, वही चमकती आंखें, वही मुस्कान, जैसे वक्त ने कुछ बदला ही न हो। राहुल, स्वाति ने हैरानी और खुशी के मिले जुले स्वर में कहा। राहुल की आंखें भर आईं। स्वाति, तुम? दोनों बैठ गए। कॉफी के कप के बीच जैसे उनकी धड़कनों का संगीत बज रहा था। कैसी हो? राहुल ने धीमे स्वर में पूछा। अच्छी हूँ, स्वाति मुस्कुराई, बस जिंदगी में बहुत कुछ बदल गया है। राहुल चुप हो गया। उसके मन में सवाल उमड़ने लगे, मगर वो सिर्फ सुनना चाहता था। स्वाति ने बताया कि कॉलेज के बाद उसे घरवालों की मर्जी से शादी करनी पड़ी। वो अब दूसरे शहर में रहती है, मगर काम से अक्सर इधर आती है। राहुल का दिल जैसे टूटकर बिखर गया, लेकिन उसने चेहरा संभालते हुए सिर्फ इतना कहा, खुश हो न? स्वाति ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, हाँ, शायद। उस शायद में छिपा दर्द राहुल ने महसूस किया, मगर वो कुछ कह नहीं पाया। बारिश बाहर तेज हो चुकी थी। दोनों खिड़की से गिरती बूंदों को देखते रहे। राहुल ने मन ही मन कहा, काश मैंने उस दिन कह दिया होता, शायद आज हालात कुछ और होते। स्वाति ने धीरे से कहा, राहुल, पता है, कॉलेज के आखिरी दिन मैं चाहती थी कि तुम मुझे रोक लो, कुछ कहो। शायद मैं भी वही चाहती थी जो तुम। उसकी आवाज रुक गई। राहुल की आंखों से आंसू बह निकले। स्वाति, उसने सिर्फ उसका नाम लिया, लेकिन उस एक शब्द में उसकी सारी मोहब्बत, सारा दर्द छुपा हुआ था। बारिश थम चुकी थी। स्वाति उठी और जाने लगी। राहुल ने उसका हाथ थाम लिया। क्या हम फिर मिलेंगे? स्वाति ने हल्की मुस्कान दी, आंखें नम थीं। राहुल, कुछ रिश्ते हमेशा दिल में रहते हैं, उन्हें जिंदगी में जगह नहीं मिलती। उसने राहुल को गले लगाया। वो आलिंगन आखिरी था, जिसमें 3 साल की सारी मोहब्बत, सारी कसक और सारे आंसू बह निकले। फिर वो चली गई। राहुल खिड़की के पास खड़ा होकर उसे दूर जाते हुए देखता रहा। आज भी जब बारिश होती है, राहुल खिड़की के पास खड़ा होकर उसे याद करता है। उसके लिए बरसात सिर्फ मौसम नहीं, बल्कि मोहब्बत की किताब का सबसे खूबसूरत और दर्दनाक पन्ना है। वो जानता है कि स्वाति अब उसकी जिंदगी का हिस्सा नहीं है, मगर उसके दिल में हमेशा एक नाम गूंजता रहेगा, स्वाति। और हर बारिश में वो नाम उसके आंसुओं के साथ मिलकर बहता रहेगा।